इधर आ ये ले ले 100 एमओ है। मैं एमओ फेंकूंगा 10 एफ दबाइएगा। ओके 10 ज्यादा लगे यार। एमओ डबल हो जाएगी जल्दी से। ओ ये ले 5mm मिल गई, ये ले। अरे भैंसो मेरी M4 ले गया। भैंसो ये क्या हुआ है? ये तो एमओ डबल करने की स्कीम थी। प्रैंक हो गया आपके साथ यार जैन वापस कर यार। भैंसो ये ले एमओ भी